ये पाकिस्तानी सुपर कार वाला आदमी इंडिया की टूटी फूटी कार को देखकर जोर जोर से हंसता है। ये देखकर इंडिया के टूटी फूटी कार वाला आदमी शर्म के मारे दौड़कर अपने घर की ओर भागता है। फिर वह दिन रात काम करता है, मेहनत करता है और बहुत सारा पैसा कमाता है। फिर वह भी एक सुपर कार लेता है। फिर एक दिन दोनों के बीच रेस होती है। दोनों बहुत तेज गाड़ी चलाते हैं। ये सब देखकर पाकिस्तानी दर्शक बोलते हैं, हमारा पाकिस्तानी भाई जीतेगा। और इंडियन दर्शक बोलते हैं, हमारा हिंदू भाई जीतेगा। फिर दोनों एक साथ फिनिशिंग लाइन क्रॉस कर लेते हैं। अब जीत का फैसला वोटिंग से होगा। पाकिस्तान वाले अपने हीरो को जिताने के लिए कमेंट में आई लव पाकिस्तान लिखो और इंडियन वाले अपने हिंदू भाई को जिताने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करो जल्दी, वरना पाकिस्तानी जीत जाएगा। और कमेंट में आई लव इंडिया लिखना मत भूलना।